सालिसी के लिए तैयार, लेकिन फैसला पाकिस्तान और इंडिया को खुद करना होगा। अमेरिका का बयान। अमेरिका ने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान तनाज़ात के हल के लिए सफारतकारी पर जोर देते हुए कहा कि वाशिंगटन सालिसी का किरदार अदा करने के लिए तैयार है, ताहम ये फैसला दोनों ममालिक को खुद करना होगा। I will speak to the message we send to both India and Pakistan. We support constructive dialogue. We support diplomacy between India and Pakistan to resolve, again, another set of long-standing disputes. We are a partner. We are willing to support that process in any way that they deem appropriate. But ultimately, these are decisions that India and Pakistan themselves are going to have to make. जुमारात को वाशिंगटन में प्रेस ब्रीफिंग करते हुए अमरीकी वज़ीरत खारजा के तर्जुमान नीड प्राइस ने कहा कि हम दोनों ममालिक के दरमियान तमीराती बातचीत की हिमायत करते हैं। हाल ही में अमरीकी इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट शाया हुई थी, ताहम जिसमें अमरीका ने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कुशीदगी की वजह से जनूबी एशिया के अमन व सलामती पर तशवीश का इजहार किया था। हम इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान देरीना तनाज़ात के हल के लिए सफारतकारी की हिमायत करते हैं। हम इस अमल की हर तरह से हिमायत करने के लिए तैयार है, जैसे वो मुनासिब समझे, लेकिन ये फैसला इंडिया और पाकिस्तान को खुद करना होगा। We responsibly can. But ultimately, it is not for the United States to determine the modalities or the way in which India and Pakistan engage one another. What we support is constructive dialogue, meaningful diplomacy between India and Pakistan in the first instance to resolve long-standing conflicts.